ਸੀਬੀਆਈ ਨੇ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਨੂੰ ਆਪਕਾਰੀ ਕੱਪੜੇ ਮਾਮਲੇ 'ਚ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕਰ ਲਿਆ ਹੈ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦਿੱਲੀ ਦੀ ਅਦਾਲਤ ਨੇ ਸੀਬੀਆਈ ਨੂੰ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਨੂੰ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕਰਨ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਸੀ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਨੂੰ ਤਿਹਾੜ ਜੇਲ੍ਹ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਨੇ ਕੋਰਟ ਸਾਹਮਣੇ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਜਿੱਥੇ ਸੀਬੀਆਈ ਨੇ ਪੁੱਛ ਪੜਤਾਲ ਕਰਨ ਲਈ ਹਿਰਾਸਤ ਦੀ ਮੰਗ ਕੀਤੀ ਸੀਬੀਆਈ ਨੇ ਮੰਗਲਵਾਰ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਤਿਹਾੜ ਜੇਲ੍ਹ 'ਚ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਤੋਂ ਪੁੱਛਗਿੱਛ ਕੀਤੀ ਸੀ देखिए जैसे बीजेपी ने पिछले दस साल काम किया आज एक बार फिर सत्ता में आने के बाद उसी तरीके से काम करना शुरू कर दिया है कि ईडी का इस्तेमाल सीबीआई का इस्तेमाल सिर्फ उन लोगों को दबाने के लिए जो बीजेपी के आगे घुटने नहीं टेक रहे अरविंद केजरीवाल जी की गलती सिर्फ इतनी है कि उन्होंने दिल्ली में तीन बार सरकार बना ली और बड़े मैंडेट से बना ली और दिल्ली के लोगों को सूल देने की काम कर रहे हैं देखिए कि ऐसी क्या मजबूरी थी सीबीआई की कि रातों रात अरविंद जी को गिरफ्तार करना पड़ा और कोर्ट में लेके जा रहे हैं क्योंकि उनको पता था कि सुप्रीम कोर्ट आज अरविंद जी को बेल दे सकती है और बीजेपी और वाजपेयी कभी नहीं चाहते कि अरविंद जी बाहर आए और लोगों की सेवा करें और लोगों की लड़ाई लड़े तो इसलिए पहले भी ऐसे काम करते रहे हैं लेकिन और आज भी कर रहे हैं लेकिन हमें न्यायपालिका पर पूरा भरोसा है और उम्मीद है अरविंद जी बाहर आएंगे और लोगों के लिए काम करेंगे सारे लोग जानते हैं कि ई और सी किसके कहने पर काम कर रहे हैं वो कांग्रेस के कहने पर काम कर रहे हैं जहाँ वाजपाइयों के कहने पर काम कर रहे हैं और सारे लोग जानते हैं कि बीजेपी किस तरीके से काम करती है तो आ, कोई बात नहीं पहले भी ऐसे किया लेकिन एक रुपए की भी सिंगल पैनी की भी कोई ट्रायल कोई पैसा किसी आम आदमी पार्टी के लीडर से मिला भी नहीं और ये कोई ट्रायल मनी ट्रायल साउथ भी नहीं कर पाए और सिर्फ तरीक और जेलों में डालने का काम को हो रहा है लेकिन हमें न्यायपालिका पर पूरा भरोसा है क्योंकि केस में कुछ नहीं है और जी बाहर आएंगे और ईमानदारी से उन्होंने पहले जब से सियासत की शुरुआत की है पहले सेवा की है और आने वाले समय में भी करेंगे